आप लोगों ने बहुत बार अपने फेवरेट क्रिएटर के वीडियो में से ये सारी आवाजें सुनी होगी। ये सारी आवाजों को कहते हैं एसएफएक्स। एसएफएक्स मतलब जो साउंड इफेक्ट होता है, इससे आपकी वीडियो जो है एंगेजिंग हो सकती है। मेरे पास 100 से ज्यादा एसएफएक्स है जो मैं आपको फ्री में दे सकता हूं। आपको सिर्फ 3 चीजें करनी है। मुझे फॉलो करना है, इस वीडियो को 3 दोस्तों के साथ में शेयर करना है और कमेंट में लिखना है साउंड, और सारे के सारे एसएफएक्स आपके डीएम में उड़ते उड़ते आ जाएंगे। लेकिन क्या आपको पता है